महिंद्रा ट्रैक्टर वर्सेस जेसीबी। मैं हूं ट्रैक्टर और मैं हूं जेसीबी। मेरे किसान भाई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो, और जितने भी जेसीबी की खुदाई देखने वाले हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करो। देखते आज कौन जीतता है। हाँ देख ही लेते हैं। मेरी कंपनी है इंडिया की और मेरी कंपनी है इंग्लैंड की। मेरी शुरुआत हुई 1812 में और मेरी 1945 में। तू तो बहुत पहले आ गया भाई। मेरा इंजन है 500 सीसी का और मेरा इंजन तेरे से ज्यादा है 2730 सीसी का। वाह यार क्या बात है। मैं 2x2 हूँ और मैं भी 2x2 हूँ। मैं एवरेज देता हूँ 7 से 10 किलोमीटर पर लीटर और मैं देता हूँ 28 किलोमीटर पर लीटर। मेरा वेट 2400 किलो है और तेरा? मेरा वेट 15 टन है। अबे तू तो पूरा हाथी है। मेरा प्राइस है 3 से 5 लाख और तेरा? मैं 22 से 27 लाख में आ जाता हूँ। वैसे आप इन दोनों में से किसके फैन है?